आज हम सब ने मिल के खाया तरबूज़ और हमने बनाई तरबूज़ के छिलकों की सब्ज़ी। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। तो हम सब जी ऐसे ही खाते हैं तरबूज़। एक बर्तन में हम सब ने मिल के तरबूज़ खाया। उसके बाद इसके हरे हरे छिलके देख के मेरा मन बहलने लगा, तो मैंने कहा चलो इसकी सब्ज़ी बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने लिए तरबूज़ के छिलके और इनका वाइट पार्ट अलग कर दिया और ग्रीन पार्ट को बारीक बारीक काट लिया। तो आप भी जब कभी तरबूज़ के छिलकों की सब्ज़ी बनाने लगें तो एक बात ज़रूरी ध्यान में रखिएगा कि तरबूज़ के छिलकों को बारीक बारीक ही काटना है। तो वाइट पार्ट को अलग कर दिया हमने और ग्रीन पार्ट को बारीक बारीक काट के हमने अलग कर दिया। अब मैंने यहाँ पे क्या किया, एक अदद बाउल लिया और उसमें ग्रीन पार्ट को डाल के और उसमें पानी डाल के इसको उबालने के लिए रख दिया। तो यहाँ पे मैं तरबूज़ के छिलकों को 100% ही गलाऊंगी, क्योंकि ये हार्ड होते हैं और गलने में टाइम लेते हैं, इसलिए मैं इसको 100% गलाऊंगी और इससे सारी गंदगी भी साफ़ हो जाएगी। मैंने यहाँ पे तरबूज़ के छिलकों को गलाने के बाद अच्छे से छान के अलग से रख दिया। उसके बाद मैंने प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक का पेस्ट, इन सबको एक साथ ही ऑयल या घी में डाल के भून लिया। उसके बाद मैंने इसमें डाला अचारी मसाला साबुत, जिसमें सौंफ, ज़ीरा, अजवाइन, मेथी दाना, कलौंजी और साबुत काली मिर्चें शामिल थीं। ये सारा कुछ डाल के मैंने इसको भूना अच्छे तरीके से। और ये सारे मसाले मैंने आधी छोटी चाय की चम्मच के बराबर ऐड किए थे। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किए तरबूज़ के छिलके और इसको भूना 5 मिनट के लिए। 5 मिनट भूनने के बाद मैंने इसको हल्की आंच पर ढक्कन ढाँप के 2 से 3 मिनट के लिए पकाया और तैयार है हमारे तरबूज़ के छिलकों की सब्ज़ी। तो कैसी लगी आपको मेरी ये आज की रेसिपी? अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकॉन को प्रेस कर ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा एवरी वीक वीडियोस के लिए। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।